जय हिंद साथियों, स्वागत है आपके अपने परिवार धोरा क्लासेस में। आ जाइए फटाफट से, बहुत शानदार न्यूज निकल के आपके सामने आ चुकी है। नोटिफिकेशन आपने देख लिया होगा कि सर नोटिफिकेशन लेकर आयो। बिल्कुल भाई साहब, हाई कोर्ट एलडीसी की आपके टाइपिंग डेट आ चुकी है। पीछे वाले जो वीडियो सेशन हुआ था उसके अंदर मैंने बताया था आपको कि भी आपकी जो टाइपिंग डेट है आप 25 दिन का टारगेट मान के चलिएगा। और उसके अंतर्गत मैंने आपको कहा था कि आपके हो सकता है 25 मई से शुरू हो जाए। और अब आपको देख लेते हैं कि आपकी कब की आपकी टाइपिंग डेट रहने वाली है। तो सबसे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना। और भाई साहब यूट्यूब पर हमारी बेहतरीन शानदार एक माइड सीरीज चल रही है जो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए उपयोगी है, जरूरी है, महत्वपूर्ण है। चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की, जिसके अंदर आज टाइपिंग डेट चलो बात कर लेते हैं। ये देखो नोटिस ऑफिशियली जो राजस्थान हाई कोर्ट जोधपुर द्वारा जारी किया गया है। अभी ये 5-4 मिनट के अंदर ही आया। जैसे ही आया आते ही मैंने आपके सबसे पहले आपके सामने लेकर आ चुका हूं। देखिए आपके राजस्थान हाई कोर्ट जिसमें कलर ग्रेड सेकंड 2022 ये आपका दिया हुआ है। डेट देख लीजिए भाई साहब 11/5/2023। इसके अंदर आपके बात कर लेते हैं जो आपका डेटेड 1/5/2023 नोटिफाइड टू ऑल कंसर्न दैट टाइप राइटिंग टेस्ट ऑन कंप्यूटर स्पीड एंड एफिशिएंसी टेस्ट डायरेक्ट रिक्रूटमेंट or to the post of the junior judicial assistant for the establishment of Rajasthan High Court, junior assistant for Rajasthan State Legal Service Authority and डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस। ये बात हो गई आपकी। अब सर हमें तो डेट बता दो। इन्होंने ये बता दिया कि भाई इन पोस्टों के लिए आपने अप्लाई किया था और इनका आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हो चुका है। अब इनके बाद में जो कैंडिडेट आपके सिलेक्ट हुए हैं उनको आपके टाइपिंग के लिए बुलाया जा रहा है। भाई बहुत सी चर्चाएं थी कि आपका हाई कोर्ट का आपके दोबारा से रिजल्ट आएगा क्या, आपका रिवाइज होगा क्या, कुछ चेंज होकर आएगा। ऐसा कुछ नहीं हुआ है। अब हाई कोर्ट के आपके सीधे आपके टाइपिंग डेट आ चुकी है। देखते हैं, बात करते हैं आपके। देखो इनके अंदर आपको सीधा दिया हुआ है 26/5/2023 आपका। देखो फर्स्ट और शिफ्ट भी दी हुई अलग अलग। पहली शिफ्ट आपकी जो 12 बजे के शुरू हो जाएगी, रिपोर्टिंग टाइम दिया हुआ है इसमें देख लेना। और फर्स्ट आपकी 9 AM। दोनों शिफ्टों का आपका रिपोर्टिंग टाइम दिया हुआ है, देख लेना अपने अनुसार। जिसके अंदर आपका ये रोल नंबर दिया हुआ आपका भी 16,000। ये देख लो आपका 16 आपके 1,61,001 तक से लेकर के आपका आगे आगे इनमें रोल नंबर आपका अंकन मैच हो रहा है। तो आप इनके अनुसार अपना देख लेना भी कब से कब शुरू होने वाला है। रोल नंबर आगे दे दिया, इनमें रोल नंबर मिलाना। ये आपका रिपोर्टिंग टाइम है, ये आपकी डेट है। 26 को रहने वाली है फर्स्ट शिफ्ट। फिर सेकंड आपकी बात करें तो 27 को आपकी फर्स्ट सेकंड और 3 27 को 3 शिफ्ट होने वाली है। हालांकि पहले दिन आपकी एक शिफ्ट होने वाली है। इसके बाद में 28 को भी 3 शिफ्ट होगी और 29 को भी 3 शिफ्ट। तो अब आपकी बात कर लेते हैं। ये देखो आपका 11/5/2023 ये साइन किए हुए आपके। इनके बाद में आपको बता देता हूँ 4 शिफ्टों के अंदर आपका 4 दिन आपके चलने वाला है, 26, 27, 28 और 29 को। इनमें आपका पहले दिन आपकी एक शिफ्ट होने वाली है, जिसके बाद में आपकी 3-3 शिफ्ट के अंदर यानी आपका 9 और 10 शिफ्टों के अंदर आपका पूरा का पूरा टाइपिंग का खेल समाप्त हो जाएगा। तो बता देना भाई किन का कितने नंबर है, कमेंट के अंदर जरूर बताना। अगर आपका कोई डाउट रह गया तो कमेंट कर देना। अगर अच्छा लगा सेशन तो बिल्कुल कमेंट करना मत भूलिएगा। ओके, थैंक यू, ऑल द बेस्ट, जय हिंद, वंदे मातरम।